बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं कावा बनाऊंगी। ये मैंने अदरक का एक टुकड़ा लिया है, 4 मैंने छोटी इलायची लिए, 2 लौंग लिए, 4 से 5 काली मिर्च, 1 बड़ी इलायची, 1 स्टिक दालचीनी की और 1 चम्मच सौंफ। जिन लोगों को खांसी, गला ख़राब है, नज़ला गले में गिरता है तो ये कावा बनाकर पिएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। 2 कप मैंने पानी लिया है, इसमें ये सब चीज़ें शामिल करके इतना इसको मैं पकाऊंगी कि ये 1 कप रह जाए। और इसमें आधा चम्मच चाय की पत्ती शामिल कर दूंगी। आप चाहें तो शामिल कर लें चाय की पत्ती, वरना स्किप कर दें। ये कावा बिल्कुल तैयार हो गया, अब इसको मैं छान लूँगी। देखिए 1 चम्मच इसमें शहद शामिल करें। इस तरह मिक्स करके इसको आप पी लें। नीम गर्म आप पिएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ये तो हो ही जाता है, गले ख़राब हो जाते हैं। तो आप लाजमी ये कावा बनाकर ज़रूर पिएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना।